रोजाना ताज़ा खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। सर्दी खांसी की समस्या को दूर करता है कलौंजी का तेल। कलौंजी का इस्तेमाल खाने पीने की चीजों में किया जाता है। यह हमारी सेहत के लिए बहुत फायदेमंद होती है। इसमें भरपूर मात्रा में औषधीय गुण मौजूद होते हैं जो सेहत को बहुत सारे फायदे प्रदान करते हैं। कलौंजी का तेल भी हमारी सेहत के लिए बहुत फायदेमंद होता है। आज हम आपको कलौंजी के तेल के सेहत संबंधी फायदों के बारे में बताने जा रहे हैं। अगर आपको सर्दी खांसी की समस्या है तो 1 चम्मच शहद में 2 चम्मच कलौंजी का तेल और थोड़ा सा अदरक का रुपया मिलाकर दिन में 2 बार पिए। ऐसा करने से आपकी सर्दी खांसी और कफ की समस्या दूर हो जाएगी। आंखों के लिए भी कलौंजी का तेल बहुत फायदेमंद होता है। अगर आपकी आंखों से लगातार पानी आता है या आंखों में लाली आ गई है तो गाजर के जूस में कलौंजी का तेल मिलाकर पिए। ऐसा करने से आपकी आंखों से जुड़ी सभी समस्याएं दूर हो जाएंगे। अपने वजन को कम करने के लिए सुबह खाली पेट में 1 गिलास गुनगुने पानी में 1 चम्मच कलौंजी का तेल मिलाकर पिए। नियमित रूप से ऐसा करने से धीरे धीरे आपका वजन कम होने लगेगा। जोड़ों के दर्द की समस्या को दूर करने के लिए कलौंजी के तेल में लहसुन की कुछ कलियों को डालकर गर्म कर लें। अब इसे दर्द वाली जगह पर लगाकर हल्के हाथों से मसाज करें। ऐसा करने से आपके जोड़ों का दर्द और सूजन दूर हो जाएंगे।